सीएसके मैच तो जीत गई, लेकिन उन्हें ऐसी हरकत बिल्कुल नहीं करनी चाहिए थी। कल हुआ कुछ ऐसा कि आयुष मात्रे 39 बॉल्स में 59 रन की एक अच्छी इनिंग्स खेल रहे थे, लेकिन उन्हें रिटायर्ड आउट कर दिया गया क्योंकि वो कुछ ओवर्स में बड़े शॉट नहीं खेल पाते। ऋतुराज गायकवाड़ 100 से भी कम की स्ट्राइक रेट में बैटिंग करके गए और उसकी पनिशमेंट एक यंगस्टर को मिली, जिसका उनके मोराल पे कितना ज्यादा इफेक्ट पड़ा ये आप इन पिक्चर्स को देख के अंदाजा लगा सकते हो। दूसरा इंसिडेंट जब 19वें ओवर में स्टब्स ने ग्लव्स के लिए रिक्वेस्ट की, लेकिन अंपायर्स ने ग्लव्स नहीं देने दिए और उसकी अगली ही बॉल पे स्टब्स आउट भी हो गए और इस चीज का फ्रस्ट्रेशन उन पे साफ दिख रहा था। तो क्या ये सही था? सीएसके मैच तो जीत